भारत सरकार ने खांसी सिरप से जुड़ी बच्चों की मौत के बाद दवा कंपनियों पर कड़ा कदम उठाया है। सरकार ने सभी फार्मा कंपनियों को विश्व स्वास्थ्य संगठन (WHO) के मानकों के अनुसार अपने प्लान्स को तुरंत अपग्रेड करने का आदेश दिया है, ताकि घटिया क्वालिटी की दवाओं का उत्पादन रोका जा सके। हाल ही में कुछ भारतीय सिरप में जहरीले रसायन डायएथिलीन ग्लाइकॉल (DEG) पाए गए थे, जिससे कई बच्चों की जान चली गई। स्वास्थ्य मंत्रालय ने साफ कहा है कि अब बिना गुणवत्ता जांच के कोई भी दवा बाजार में नहीं बिकेगी और जो कंपनियां नियमों का पालन नहीं करेंगी उनके लाइसेंस रद्द किए जा सकते हैं।